हाय गुड इवनिंग दोस्तों। मैं आज आपको ऐसी शॉप पे मिलवाता हूँ। ये जो अपना सदर बाज़ार कैंट है, इसमें चौराहे पे लगाता है, स्पाइस बनाना खीरा रेडी लगाता है और इतना बढ़िया चिकन फ्राई बनाता है ये। आप अगर एक बार खाओगे तो दोबारा फिर आएगा। और इसका प्राइस भी बहुत अच्छा है, 90 रुपये में 250 ग्राम देता है। और स्वाद तो इसका लाजवाब है, बहुत ही बढ़िया है। अगर आपको सदर बाज़ार में आते हो दिल्ली कैंट, तो आप लोग ज़रूर इस दुकान पर इस पे आइए। आप इस पे क्या मच्छी के पकौड़े भी मिलते हैं। मच्छी के पकौड़े भी बहुत अच्छे, बहुत स्वादिष्ट बनाता है। और कबाब भी मिलता है, हर प्रकार का। और इसके और दुकानों की अपेक्षा इसके वो काफ़ी अच्छा है, सस्ता भी देता है और बढ़िया भी बनाता है। और जो इसकी चटनी बनाता है, चटनी भी बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही स्वादिष्ट है। मैं तो हर सैटरडे या संडे आता हूँ शाम को। ये देखो, और इसका जो मसाला है, मसाला भी बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही अच्छे मसाला यूज करता है, स्पाइसी बनाता है, साफ सुथरा बिल्कुल। इसने नींबू निचोड़ दिया इसमें। ये देखो, प्लस प्याज, हरी मिर्ची और चटनी के साथ में। प्राइस भी बिल्कुल सही है, 90 रुपीज़ 250 ग्राम। और शॉप पे जाते हैं तो वो 120 140 इस तरह से लेते हैं। तो मैंने अपने लिए बनवाया है, हाँ स्पाइस करना 250 ग्राम है। और एक आदमी आराम से 250 ग्राम में उसका पेट भर जाता है, आराम से खा सकता है, बढ़िया, बहुत अच्छा। 250 ग्राम से ज़्यादा खा भी नहीं पाएगा। तो आप लोग आइए और इसका मज़ा लीजिए। थैंक यू, धन्यवाद, बाय।